यार आज हमने हमारे घर के बेकार पड़े सामानों को इस भैया को देकर इनके सारे पैसे लूट लिए। तो सुबह होते ही नट बोल्ट के डिब्बे और पाना को लेकर मेरे टूटे फूटे हाल में पड़े नागर के पास आ जाता हूँ। दोस्तों इसके 2 फाल गिर गए हैं और बाकी फालों को चेंज करना होगा, तो मैं जल्दी जल्दी अपना हाथ चलाकर इन फालों को चेंज करने लगता हूँ। और सारे फालों को चेंज करने के बाद गाइस मेरा नांगर फिर से जोतने के लिए तैयार है। उसके बाद मैंने देखा ट्रैक्टर के बैठने वाले हिस्से का नट बोल्ट ढीला हो गया है, तो एक साइड से मैं और एक साइड से राम जी टाइट करने लगते हैं। और इस साइड के हिस्से को भी ठीक करने के बाद हमने नांगर को फिर से लगाकर सेट कर लिया और हम दोनों इस मैदान में पहुंचकर इसके ओनर के आने का वेट करते हैं। फिर मैं यहाँ पर बैठकर थोड़ा गेम खेलने लगा और यहाँ का जोताई खत्म करने के बाद घर आते हुए हमें कबाड़ी वाले भैया दिख जाते हैं। तो मैं इनके साथ हमारे घर में पड़े हुए सारे लोहा लंगड़ को निकाल कर इस कबाड़ी वाले भैया के पास लाके लोहे इन प्लास्टिक अलग अलग वजन कराते हैं और इन सारे सामानों को वजन कराने के बाद पैसा कैलकुलेट करते हैं। तो दोस्तों इन सामानों को पूरे 1200 रुपए मिलते हैं, इनमें से कुछ पैसे इनको देकर बाकी मैं रखता हूँ।